હેલો વિદ્યાર્થી મિત્રો એજ્યુકેકનો ચેનલમાં આપનું સ્વાગત છે આજે આપણે શીખીશું ધોરણ આઠ વિષય હિન્દી સ્વાધન પોથીનો પાઠ સાત સોચ અપની અપની પાઠ સાતના સ્વધન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબની અહીં આપણે સમજ મેળવીશું આ વિડીયોનો હેતુ વિદ્યાર્થીઓ માત્ર સરળતાથી સમજીને લખી શકે તે માટેનો છે તેથી વિદ્યાર્થી મિત્રો દરેક પ્રશ્નોના જવાબ વિડીયોમાંથી જોઈને લખવાને બદલે તમારા વિચારો મુજબ જવાબ લખવા પણ જરૂરી છે તો ચાલો શીખીએ પાઠ સાત સોચ અપની અપની प्रश्न नंबर एक चित्रों को ध्यान से देखिए फिर निर्देशित प्रश्नों के संदर्भ में उत्तर लिखिए अह बे चित्र आपा छे ते जोवाना है और तेना आधार नीचेना प्रश्नों का जवाब लिखवाना सवाल नंबर एक दोनों चित्र में क्या अंतर है लिखिए तो पहला चित्र और दूसरा चित्र में पहले चित्र में साफ सफाई करते हुए बच्चे दिखाई दे रहे हैं यह बच्चे स्वच्छता का महत्व समझा रहे हैं बच्चों के हाथ में साफ सफाई के साधन भी दिखाई दे रहे हैं दूसरे चित्र में हमें उद्योगों से होने वाले हवा पानी और जमीन के प्रदूषण और उसकी प्रकृति पर असर होने वाली गंभीर असरों के बारे में बताया है प्रश्न नंबर बे दोनों चित्र में से आपको कौन सा चित्र पसंद है कारण सहित लिखिए दोनों चित्र में से मुझे पहला चित्र ज्यादा पसंद है क्योंकि पहले चित्र में हमें अपने गली मोहल्ले और देश के स्वच्छ रखने की प्रेरणा मिलती है सवाल नंबर त्रण पानी के प्रदूषण को रोकने के लिए आप क्या क्या करेंगे जवाब में लखी शिकाए पानी के प्रदूषण को रोकने के लिए जल स्त्रोत में पशुओं को नहीं नाऊंगा प्रशासन द्वारा प्रदूषण रोकने के लिए जो नियम बनाए हैं उसे भी पालन करूँगा और बारिश का पानी भूगर्भ टंकी में इकट्ठा करूंगा पानी का व्यय नहीं करूँगा दूसरे लोगों को भी पानी का प्रदूषण नहीं करने के लिए बोलूँगा और समझाऊँगा सवाल नंबर चार हवा के प्रदूषण को रोकने के लिए आप क्या क्या करेंगे जवाब में लखी शिकाय वायु प्रदूषण रोकने में वृक्षों का सबसे बड़ा योगदान है पौधों वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड अवशोषित कर हमें प्राणवायु ऑक्सीजन प्रदान करते हैं अतः सड़कों नहर पटरियों तथा रेल लाइन के किनारे तथा उपलब्ध रिक्त भूभाग पर व्यापक रूप से वृक्ष लगाऊंगा ताकि हमारी आवश्यकताओं की पूर्ति के साथ साथ वायुमंडल की भी शुद्धि हो सके पीपल एवं बरगद आदि का रोपण इस दृष्टि के उपयोगी है आग लिखी सकें औद्योगिक इलाकों में मैं और मेरे दोस्त समझाने का प्रयास करेंगे कि वह वायुमंडल में फैलने वाली घातक गैसों की मात्रा निर्धारित मानकों अनुसार रखे जिसके लिए प्रत्येक उद्योग में वायु शुद्धिकरण यंत्र अवश्य लगाए जाए त्यार प्रश्न नंबर बे चित्र के आधार पर काव्य की रचना कीजिए अह एक चित्र आपेलु है आ चित्र ने आधार अपने काव्य बना है घड़ी लगी दीवार पर टिक टिक कर लूँ चलती एक जगह टीके टिक टिक करती है दीवार घड़ी आगे बढ़ती कभी न रुकती है दीवार घड़ी आ रीते तुम्हारी तारी जाते काव्यनी रचना कर सको छो समय समय पर समर बताती है दीवार घड़ी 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 की कड़ी जोड़ती है दीवार घड़ी चौबीस घंटे में दिन रात बताती है दीवार घड़ी आवि रीते तुम काव्य रचना करशो त्यारबाद बीजू चित्र चीर कर धरती का सीना पैदा कर अनधान वो फटे कपड़ों में लिपटा नाम पड़ा किसान किसान इस देश की अर्थव्यवस्था सबसे मजबूत किला पर राजनीति की तोपों ने दिया इस किले को हिला हिल जाता किसान जब निकले ढेरों योजना इसके नाम किसानी छोड़ करना पड़े योजना का लाभ उठाने का काम प्रश्न नंबर त्र निम्नलिखित परिच्छेद को पढ़कर पूछे गए प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर चौरस में सही का निशान कीजिए अँ एक फकरो आपेलो है तो वाँचवा है समझवा है आधार विकल्पों जवाब लखवा है पहलू से विलोम शब्द की सही जोड़ पहचानिए साचू थ बंद तो खुला बीजू है पंछी को क्या पसंद नहीं है पिंजरे में रहना पसंद नहीं है ત્રણ પંછી કા ઘર કે લીએ કોણસા શબ્દ હૈ તો નીડ ચાર પશુ કો ક્યાં પ્યારા લગતા હૈ પેડ પાંચ પ્રસ્તુત પરિચ્છેદ કા ઉચિત શીર્ષક કોણસા હૈ આઝાદી એ ઉચિત રહેગા ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર ચાર ઉદાહરણ કે અનુસાર ઉપસર્ગ લગા કર શબ્દ પુનઃ લિખીએ અહીંયા છે કેટલાક ઉપસર્ગ આપેલા છે તે આપણે લગાવી અને શબ્દ ફરીથી લખવાનો છે ખાલી જગ્યા વત્તાજન તો દૂરવત્તાજન તો દુર્જન बेवत्ता होश बेहोश अधवत्ता पक्का अधपका, गैर प्लस समझ तो गैर समझ अन वत्ता इच्छा अनिच्छा विवत्ता देश विदेश समवत्ता वांछित समवांचित अवत्ता सुविधा असुविधा आ रीते अपने उपसर्ग लगा शब्द बनाशू बाद प्रश्न नंबर चार ब उदाहरण के आधार पर प्रत्यय लगाकर शब्द पुनः लिखिए ई ता क સુંદર વધતા તા તો સુંદરતા આવી રીતે આપણે વાક્ય બનાવવાના છે વિદેશ ઈ તો વિદેશી ચંચલવત્તા તા તો ચંચલતા પ્રકૃતિવત્તા ઈ તો પ્રાકૃતિક માનવવત્તા તા તો માનવતા પુત્રવત્તા ઈ તો પુત્રી હંસવત્તા તા હંસતા સંસારવત્તા એક સાંસારિક લાપરવત્તા ઈ લાપરવાહી આ રીતે આપણે લખીશું ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર ચાર ક રિક્ત સ્થાનો કી પૂર્તિ કીજે ખાલી જગ્યા પૂર્વાની છે ખાલી જગ્યા પ્લસ માન તો અપ પ્લસ માન અપમાન સમાનવત્તા સમાનતા રથવત્તાવાન રથવાન અત્યવત્તા અંત અત્યંત વર્ષ પ્રતિવર્ષ ધર્મવત્તા એક ધાર્મિક નિષ્વત્તા કામ નિષ્કામ સંવત્તા પૂર્ણ સંપૂર્ણ ચઢવત્તા આય ચઢાઈ લડવત્તા આઈ લડાઈ વી જ્ઞાન વિજ્ઞાન દુકાન દાર તો દુકાનદાર આવી રીતે આપણે ખાલી જગ્યાઓ પૂર્ણ કરી શબ્દ પૂર્ણ કરીશું ત્યારબાદ પ્રશ્ન નંબર પાંચ અ પઢીએ ઓર સમજીએ અહીંયા છે કેટલાક વાક્ય આપેલા છે સમજવાના છે પહેલું છે નિધિ બહુત કામ કરતી હૈ ऊपर दिए वाक्य पढ़ने से पता चलता है कि रेखांकित शब्द बहुत में कोई परिवर्तन नहीं हुआ लिंग वचन काल बदलने पर भी उस शब्द में कोई परिवर्तन नहीं हुआ जिन पदों का रूप लिंग वचन काल या कारण के कारण नहीं बदलता अर्थात सदैव एक सा बना रहता है इसे अव्यय कहते हैं जिसमें व्यय ना हो यानी अविकारी पद कहा जाता है त्यारबाद प्रश्न नंबर पाँच ब निम्नलिखित वाक्य में से ऐसे पद ढूंढिए जो अव्यय है हमें अव्यय शोधी ने लिखवाना है एक रवि और नेहा दोनों भाई बहन है अँ और अव्ययी है बीजू है मुझे पाठशाला जाने के लिए साइकिल या स्कूटर चाहिए या ये अव्यय है तीजू है वाह क्या अद्भुत नजारा है तो वाह ये अव्यय है चार कृष्ण तथा सुदामा में पक्की दोस्ती थी तो तथा ये अव्यय है पांच पानी धीरे धीरे बह रहा है तो धीरे धीरे अव्यय है आ रीते अपने तारबाद प्रश्न नंबर छः दिए गए मुद्दों के आधार पर विज्ञान वरदान या अभिशाप विषय पर कोई पक्ष में अपने विचार कारण सहित लिखिए अँचे आ शब्द नोपयोग करी विज्ञान वरदान के अभिशाप विषय लिखवाणु प्रत्येक वस्तु के दो पहलू होते हैं एक पहलू उसकी अच्छाई या बताता है दूसरे में उसकी बुराई या दिखाई जाती है विज्ञान को भी इस कसौटी पर कसे तो सबसे पहले उसके अच्छे पहलू हमारे सामने आते हैं विज्ञान ने बिजली की खोज कर मानव जाति पर बड़ा उपकार किया है ट्यूबलाइट पंखे एसी कूलर फ्रिज गीजर लिफ्ट तथा बिजली से चलने वाली अन्य मशीनों विज्ञान के अद्भुत देन है डॉक्टरी के तमाम उपकरण एलोपैथी दवाइयाँ विज्ञान ने ही हमें दी है टेलीफोन और मोबाइल हमें विज्ञान से मिले हैं फिल्में और दूरदर्शन विज्ञान के ही उपहार हैं कंप्यूटर देखकर तो विज्ञान ने आजकल की दुनिया बदल डाली है मोटर बस ट्रेन हेलीकॉप्टर हवाई जहाज़ आदि वाहन भी विज्ञान के ही दिए हुए हैं विज्ञान के कारण आज मनुष्य अंतरिक्ष में पहुँच गया है चांद की धरती पर उसने अपने कदम रख दिए है विज्ञान के इतर अनमोल वरदानों के कारण मानव आज धरती पर ही स्वर्ग के सुख लूट रहा है इन सब वैज्ञानिक आविष्कार के साथ ही विज्ञान ने बंदूक पिस्तौल परमाणु बम जैसे हिंसा और विनाश के साधन भी हमें दिए हैं। विज्ञान के कारण आज जल थल और वायु में प्रदूषण बढ़ा है इसमें संदेह नहीं कि यह विज्ञान के अभिशाप है परंतु विज्ञान के वरदानों की तुलना उसके अभिशाप खतरनाक होने पर भी कमजोर पड़ जाते हैं सच तो ये है कि यदि विज्ञान न होता तो मानव जाति आज भी वही जीवन जीती होती आदिकाल में जंगलों में रहने वाले लोग जीते थे इसलिए हमें विज्ञान को वरदान और आधुनिक वैज्ञानिकों का आभार मानना चाहिए उनके प्रयत्नों से ही हमें वैज्ञानिक सुविधाएं मिली है त्यारबाद प्रश्न नंबर सात आपके मत अनुसार समाज के लिए अधिक उपयोगी कौन है क्यों डॉक्टर या शिक्षक समाज के लिए डॉक्टर और शिक्षक दोनों का अहम महत्व है लेकिन मेरी दृष्टिकोण से आदर्श समाज का निर्माण तभी हो सकता है जब आदर्श शिक्षक विद्यार्थियों का घड़तर करे इसीलिए कहा गया है कि एक आदर्श शिक्षक चाहे तो समाज का निर्माण कर सकता है और चाहे तो प्रलय भी कर सकता है एक शिक्षक अपने विद्यार्थियों में संस्कार समय पालन जिज्ञासा वृत्ति नियमितता जैसे गुणों का संचार करते हैं और यही गुण पर चलकर विद्यार्थी एक आदर्श समाज की नींव रखता है कभी कभी शिक्षक कठोर होकर अपने विद्यार्थियों को दंड भी देते हैं जिससे बच्चे गलत रास्ते पर जाने से रुक जाता है एक अच्छा इंसान बन पाता है इस तरह आदर्श समाज का निर्माण अभी संभव है जब विद्यार्थी संस्कारी और शिक्षित हो और यह गुण आदर्श शिक्षक ही देता है इस तरह मुझे लगता है शिक्षक समाज के लिए अधिक आवश्यक है त्यार सवाल नंबर बे किसान या सैनिक हमारे देश में किसान और सैनिक दोनों का महत्व है यदि जवान राष्ट्र का रक्षक है तो किसान हमारा अन्नदाता है फिर भी मैं तो किसान बनना ही पसंद करूंगा हमारे देश की जनसंख्या बढ़ती जा रही है आज भी हमारे यहाँ बहुत से लोगों को दो वक्त की रोटी नहीं मिलती अनाज महंगे हैं, दालें महंगी है मसाले महंगे और तेल भी महंगा है ये चीज़ें सबको सुलभ नहीं है देश में लाख बच्चे कुपोषण के शिकार है क्योंकि उनको जरूरी पौष्टिक आहार नहीं मिलता इस खाद्य समस्या का हल कृषि के विकास से ही हो सकता है खेतों में अनाज तिलहन सब्जियाँ आदि भरपूर पैदा होगी तभी सबको सुलभ होगी देश के सैनिकों को भी खाद्य पदार्थों की पूर्ति करनी पड़ती है इस प्रकार वर्तमान परिस्थितियों में किसान बनना ही पसंद करूँगा અહીં આપણા પાઠ સાતના પ્રશ્નોના જવાબ પૂર્ણ થશે વિદ્યાર્થી મિત્રો ધોરણ આઠની હિન્દી વિષયની સ્વાયોધન પોથીના તમામ પ્રશ્નોના જવાબના વિડીયો આપણી ચેનલ પર ઉપલબ્ધ છે જે તમે ધોરણ આઠ હિન્દી સ્વાયોધન પોથી નામના પ્લેલિસ્ટમાંથી મેળવી શકશો પ્લે લિંક વિડીયોના ડિસ્ક્રિપ્શનમાં પણ આપેલી છે થેન્ક યુ દોસ્તો એજ્યુકટેકનો ચેનલ તરફથી વિડીયો નિહાળવા બદલ આપનો આભાર આવા બીજા વિડીયોઝ નિહાળવા માટે અમારી યુટ્યુબ ચેનલ એજ્યુકટેકનો અત્યારે જ સબસ્ક્રાઈબ કરો આભાર દોસ્તો